बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा, लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूंगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए, ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू, शोल्डर, और ये आगे से। बैक अंदर का तीरा, ये फ्रंट का तीरा, लॉन्ग वी शेप का। यहाँ से निकल जाएंगे मेरे कप और यहाँ से निकल जाएगी मेरी बैन। यहाँ से ये पैंट की अरेब है और यहाँ से निकलेगा मेरा कॉलर और ये है हमारी बाजू। अब हमें खर्चा चाहिए ऊपर नीचे की पॉकेट का, और पैंट की पॉकेट के लिए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लगा दूंगी, मतलब कि दूसरा वाइट कलर का। तो ये खर्च करना पूरा, जेंट्स के कपड़े में खर्चा निकालना मुश्किल होता है क्योंकि बहुत कपड़ा कम होता है। लेडीज़ का कपड़ा तो हमारा कूड़े में भी चला जाता है, मगर जेंट्स में से बिल्कुल नहीं बचता। ये देखिए, ये बाजू है, ये बाजू है गाइस, ये देखो बाजू, शोल्डर, और ये आगे से। गाइस आज मैं मतलब 2 दिन से जेंट्स का कुर्ता पजामा, पठानी और पैंट बना रही थी। 2 दिन से बहुत परेशान, क्योंकि जेंट्स का थोड़ा सा लेट ही काम होता है, प्रेस कर करके एक एक सिलाई। तो गाइस अब मैं इसको ना आपको दिखाने जा रही हूँ, थोड़ा देखिए।